मैं अपने बच्चे को डस्टबिन में फेंक देती हूँ। मैं भी अपने बच्चे को डस्टबिन में फेंक देती हूँ। और मैं भी अपने बच्चे को डस्टबिन में फेंक देती हूँ। ओए पागल लड़कियों, तुमने अपने बच्चों को डस्टबिन में क्यों फेंका? ये हमारे बच्चों के रूप में राक्षस हैं। रुको, मैं अभी चेक करता हूँ। रोबोट बेटा जल्दी आके चेक करो। अरे हाँ, ये तो सच में राक्षस है, तुम जा सकती हो। अरे हाँ, ये भी राक्षस है, तुम भी जा सकती हो। तीनों देखने से पहले दोस्तों तुम लोग बताओ, तुम लोग को पैसा चाहिए या अपना मम्मी का प्यार? जो लोग मम्मा से प्यार करते हो वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट पे आई लव यू माँ लिख दो। ओ लड़की, ये तो असली का बच्चा है, तो इसे क्यों डस्टबिन में डाला? क्योंकि ये मेरा सौतेला बेटा है। तुझे भी पिंजरे में बंद कर दूंगा।